दोस्तों, आज मैंने मैनुअल मीटर का काम थोड़ा देखने वाला हूँ। इस मीटर में देखिए कितना चला है, 52,710 किलोमीटर। इसको थोड़ा कम करना है, किस तरह से कम करना है। और इसका साउंड 40 के ऊपर आ रहा है तो इसका साउंड भी हो रहा है, इसलिए इसको क्या करना पड़ेगा मैं दिखाना चाह रहा हूँ। पूरा वीडियो देखिए और अच्छा लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। मेरा नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए बेल बटन को ज़रूर दबाइए। मेरे को अभी इधर जो पास है उस पास को 2 करना है, मेरे को 22,000 करना है। पार्टी ने बोला है थोड़ा कम कर दो, इसलिए इसको कम करना है। और इसमें साउंड आ रहा है, साउंड किस लिए आ रहा है, 40 के ऊपर जाने के टाइम वो किस तरह से सॉल्व होगा मैं दिखाता हूँ। देखिए इधर जो वायर रहता है, इस वायर के अंदर थोड़ा ऑयल दीजिए और नीचे इस तरह ठोकिए, आराम से ठोकिए, नहीं तो इधर जो थ्रेड रहता है थ्रेड का प्रॉब्लम आएगा, इसलिए आराम से कीजिए। और थोड़ा 2-4 बूंद ऑयल दीजिए, 2-4 मिनट इस तरह से कीजिए और इसका साउंड आएगा नहीं। और इसको किस तरह से कम करना है वो भी दिखाता हूँ। देखिए अभी कम करना है तो मेरे को पहले वाला को कम करना है, इसलिए इधर देखिए इस बीचों में इसको ड्राइवर से इस तरह गैप कीजिए और उसके बाद इसको घुमाइए। देखिए घूम रहा है, देखिए अभी इधर 22 हो गया। और दूसरा को कम करना है तो दूसरा को पहले एक गैप करना है, उसके बाद उसको घुमाना है, वो घूमेगा। इस तरह आपको जिधर कम करना है उधर इस तरह गैप करके घुमाइए। देखिए इधर एक आ गया, इस तरह से कम करना पड़ता है। इसका और एक प्रॉब्लम हो रहा था, मैंने बोला, इसलिए इधर थोड़ा ऑयल डाल के किस तरह से करना है वो भी दिखाता हूँ। इधर इस तरह से थोड़ा साइड में ऑयल डालना है, इंजन ऑयल मत डालिए। हाइड्रोलिक ऑयल है तो हाइड्रोलिक ऑयल डालिए। इधर इस तरह डालिए, डालने के बाद इस तरह घुमाइए और भी डालिए। उसके बाद इस तरह घुमाइए, घुमाने के बाद इस तरह से, और फिर भी इस तरह से घुमाइए। और 40 के ज़्यादा चलने के टाइम इसमें साउंड हो रहा था, साउंड होगा नहीं। और इधर भी इस बीच में थोड़ा ऑयल भी डालना चाहिए। इंजन ऑयल मत डालिए, हाइड्रोलिक ऑयल हो तो वो डालिए, हाइड्रोलिक ऑयल ही डालिए, इंजन ऑयल मत डालिए दोस्तों। और इस तरह से कीजिए, 1-2 मिनट कीजिए, फिर से फिट कीजिए और साउंड नहीं आएगा। दोस्तों मेरा ये इसका काम हो गया, अभी इसको फिट करना है। और ये काम मेरा अच्छा लगे तो ज़रूर मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा नेक्स्ट वीडियो पाने के लिए बेल बटन को ज़रूर दबाइए दोस्तों। ठीक है, आज इतने बस। ओके।